फाइनली दोस्तों आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं इस कीबोर्ड की, जो कि हमें मिलता है लाइव टच के ब्रांड के साथ। और साथ ही साथ ये सबसे बजट कीबोर्ड है। और हम इस कीबोर्ड का क्यों अनबॉक्सिंग कर रहे हैं ये भी मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि ये सबसे बजटली कीबोर्ड है और साथ ही साथ हमारे लैपटॉप, हमारे कंप्यूटर को ये कनेक्ट भी हो जाता है और सबकी बजट में भी ये कीबोर्ड है। तो इसकी हम हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर फर्स्ट ही अनबॉक्सिंग है और ये वीडियो हमारा पहला अनबॉक्सिंग का वीडियो है। और साथ ही साथ हमने अभी एक नया DSLR खरीदा है जो कि Canon 200D Mark II है। और हमारे YouTube चैनल के वीडियोस अभी आपको एक बेस्ट क्वालिटी में देखने को मिलेगी। और साथ ही साथ मैं अभी कुछ इम्प्रूवमेंट करने वाला हूँ मेरे YouTube चैनल के वीडियोस में। और साथ ही साथ आज हमारा जो ये वीडियो है फर्स्ट अनबॉक्सिंग वीडियो है। और चलिए हम अनबॉक्सिंग स्टार्ट करते हैं। तो मेरा नाम है देवा और मैं एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर सर्टिफाइड हूँ। और साथ ही साथ हमारे चैनल के ऊपर हम टेक्नोलॉजी, कंप्यूटर, अनबॉक्सिंग के रिलेटेड वीडियोस लाते रहते हैं। तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल वाले आइकन पे जरूर क्लिक कीजिए। तो चलिए हम अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। तो सिंपली आपको इस डब्बे को ओपन करना है। तो डब्बे के अंदर से एक आपको कीबोर्ड देखने को मिलेगा और एक रैपर पन्नी मिलेगी। इस रैपर पन्नी को हम हटा देते हैं। रैपर पन्नी को हटा देने के बाद मैं बॉक्स और रैपर पन्नी को साइड में कर देता हूँ। साइड कर देने के बाद कुछ इस तरीके का हमें कीबोर्ड देखने को मिलता है, जो कि आप देख सकते हो। इसके जो कीज है, कीज अच्छे वर्क करते हैं, स्मूथ, इतने तो स्मूथ नहीं करते इस बजट में, पर इस बजट के अनुसार ये अच्छा कीबोर्ड है। और साथ ही साथ सबसे सस्ता ही कीबोर्ड है। और ये सबसे, आप अपने कंप्यूटर के टेबल के ऊपर इसे स्टैंड करना चाहते हो तो ये देख सकते हो, ये स्टैंड भी दिए हुए हैं। और सबसे बजट कीबोर्ड है और सबसे ज़्यादा लॉन्ग टाइम चलता है ये, मतलब इसमें ख़राब होने की कोई गुंजाइश ही नहीं है, ख़राब नहीं होता जल्दी से। और सबसे लॉन्ग टाइम चलता है और सबसे कम बजट में है। और साथ ही साथ ये USB 2.0 के साथ आता है। आप देख सकते हो ये USB 2.0 इसके साथ ये आता है। तो इसका जो लेंथ है, लेंथ कितना है मैं वो दिखा देता हूँ। वो इतना बहुत कम से कम 1.5 मीटर तक वायर मिल जाता है और एक USB 2.0 USB मिल जाती है। और साथ ही साथ इसकी जो की है ये अच्छे से वर्क कर लेते हैं। तो इस तरीके का कुछ कीबोर्ड है, आप देख सकते हो। कुछ इस तरीके का आपको कीबोर्ड देखने को मिल जाएगा। और साथ ही साथ मैं मेरे लैपटॉप के साथ कनेक्ट करके भी आपको दिखा देता हूँ कनेक्ट होता है या नहीं। मैंने लैपटॉप ऑन कर दिया है। ऑन कर देने के बाद जो भी हमारा लैपटॉप या कंप्यूटर का USB होता है, तो आप देख सकते हो ये USB मैंने डाल दी है। USB डाल देने के बाद आप देख सकते हो जस्ट आपको जो नेम लॉक है उसके ऊपर आपको एक ग्रीन लाइट दिखाई दे रहा होगा। इसका मतलब ये सक्सेसफुली कीबोर्ड कनेक्ट हो गया है। मैंने एक नोटपैड भी मेरे लैपटॉप में ओपन करके आपको दिखा रहा हूँ, ये देख सकते हो। और मैं अभी टाइपिंग करके अभी आपको दिखा देता हूँ कैसा एक कीबोर्ड चलता है। ये देख सकते हो कितना अच्छे से वर्क कर रहा है ये कीबोर्ड। कैसे भी आप टाइपिंग करो, कोई भी नंबर कीज प्रेस कर दो, ये सबसे बेस्ट कीबोर्ड है। और साथ ही साथ ये बजट फ्रेंडली कीबोर्ड है। मैंने इस वीडियो में आपको इस कीबोर्ड के बारे में बताया है, इसको कनेक्ट भी करके दिखाया है। कनेक्ट होने में भी ये कुछ ही सेकेंड लेता है और कनेक्ट हो जाता है और सक्सेसफुली ये कनेक्ट हो जाता है। तो सबसे बेस्ट कीबोर्ड है और साथ ही साथ ये सबसे लाइट वेट कीबोर्ड है फ्रेंड। तो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया। तो इस वीडियो को कर दीजिए लाइक और साथ ही साथ मेरे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। और सब्सक्राइब कर देने के बाद बेल वाले आइकन पे जरूर क्लिक कीजिए। उससे क्या होगा कि हम टेक्नोलॉजी, कंप्यूटर तथा अनबॉक्सिंग के रिलेटेड वीडियोस डालेंगे तो तुरंत आपको नोटिफिकेशन बेल मिल जाएगी। और हाँ फ्रेंड, अभी आपको क्वालिटी कैसी दिख रही है हमारी वीडियोस की तो हमें ज़रूर से कमेंट कीजिए। हमारे व्हाट्सएप ग्रुप के लिंक पर वॉइस SMS छोड़िए। और आपको इस वीडियो के दौरान कोई भी डाउट हो, कुछ सवाल हो, आप हमें कुछ सुझाव देना चाहते हो तो नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में या ग्रुप्स के ऊपर वॉइस SMS छोड़ सकते हो। तो नीचे ग्रुप्स का भी लिंक है और साथ ही साथ आपको कमेंट बॉक्स तो है ही है। तो फ्रेंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।